Hello everyone, and a very very good evening to all of you. Good evening everyone. First of all, a very very good evening to all of you. Guys, as announced yesterday in my session, I had told you that on a daily basis we will now be conducting sessions for you. In this, these sessions will practically be the practice sessions that we have. So what we are going to do is, on a daily basis, I'll be coming up with the newspaper analysis. I'm very sure many of you watch my newspaper analysis on the app. So those of you who are watching the analysis get an additional benefit of actually practicing it on a daily basis. So yes, if you are planning to give the examination, if you're planning to aim for the most important current affairs, you want to do it on a daily basis, you can feel free to, actually write to us over here. This will actually help you out in understanding what type of questions can come in the examination, kis tarha se ye question jo hai wo chalega. So once you do that, it will really, really help you out. Okay? So that said, let's start the session today. This is going to be valid for CLAT 2023 also. This is going to be valid for CLAT 2024 also. So you people can actually join and you people can actually look at it whenever you want. That said, we'll start the session in 1 minute. You just need to give me a time and then give me a minute and then we'll start the session. Okay? Okay, I'm trying to open the chat. For some reason, I'm not being able to open it. Pata nahi kyun. Yeah, now I found it. Okay. Good evening, Yashasvi. Hello, Kashish Kumari. Rohit Kumar, bye-bye. Hello, Pragya Jha. Chali, shuru karte hain. If you people have seen my classes today, आपने देखा होगा कि आज हमने एक तरीके से लिस्ट बनाया था कि कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे पेपर के. इनमें से तीन टॉपिक्स मैंने आज उठाए हैं. द फर्स्ट वन इज दिस वन, लैंग्वेज एज अ बैरियर. आपको दिख रहा है ना, ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के ऊपर थी, तो नंबर वन हमने ये लिया है. द सेकेंड वन विच वी हैव टेकन इज ऑब्वियसली वन ऑफ द फेवरेट इशूज ऑफ द न्यूज पेपर दीज डेज, एंड दैट इज इंडियाज इशू विद ताइवान. ध्यान है ना कि इंडिया चाइना और ताइवान का बहुत सारा प्रॉब्लम चल रहा है. अमेरिका अभी उनके प्रॉब्लम्स में एक तरीके से घुस रहा है और इस चक्कर में चाइना इज कंटिन्यूअसली सेइंग कि अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी तो रिमेंबर इंडिया इज गोइंग, द पीपल्स रिपब्लिक आर्मी, पीपल्स लिबरेशन आर्मी, दे आर एक्चुअली गोइंग टू अटैक. तो डरने की बात नहीं है, ताइवान के ऊपर अभी अटैक लूम कर रहा है. अपार्ट फ्रॉम दैट, ईरान से भी एक बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियल मैसेज निकल के आई है जिसमें बोला गया है कि भाई देखो, हमारे पास इतना यूरेनियम है कि इजीली हम एटम बम बना सकते हैं, लेकिन हम बनाएंगे नहीं. हमारा ऐसा कोई नियत नहीं है कि हम इसको बनाएंगे. सो यू आर गोइंग टू सी, सो यू आर गोइंग टू सी दैट दिस इज हाउ इट बेसिकली वर्क्स. नाउ बिफोर स्टार्टिंग गाइज, एज ऑल ऑफ यू नो दैट वी हैव हैड अ नंबर ऑफ थिंग्स ऑन अ प्लेटफॉर्म. अ नंबर ऑफ लर्नर्स हैव मेड इट टू द टॉप कैटेगरी, दे हैव एक्चुअली क्रैक द क्लैट एग्जामिनेशन लास्ट ईयर. वी हैव अ लार्ज नंबर ऑफ लर्नर्स हुव डन इट विद अस. द क्लैट आइकॉनिक प्रोग्राम एंड द क्लैट प्लस प्रोग्राम इज एक्चुअली गोइंग टू हेल्प यू इन डूइंग द बेस्ट ऑन द प्लेटफॉर्म. These are the pricing plans that are there on your screen. In case you do want to take a subscription, you can always call up the counselors on the number given on your screen. Also, there are many, many new batches coming up for you. One of the latest ones being the Law Samurai batch. This batch is going to be launched on the 4th of August 2022. So those of you who are planning to join it can enroll for the same. You can always use my code and this will help you in getting a flat 10% discount whenever you buy any course from Unacademy. This is the doubt solving series that is there on your screen. And there is a special session, special series session that you can watch on your screen. It's by Sameeksha Chaturvedi, Divya Kumar Garg, Shubham Verma, Ayushi Rajput, Raghavendra Pratap Singh. They are going to show you how life is at the NLU. A special session by Ayushi Rajput and Raghavendra Pratap, the Unacademy Legal Adalat session. For any more doubts, please do call us on the number given on your screen. Now that said, let's start. The first question, guys. What is the official name of China? Dhyan se question ko dekho. Republic of China? Is it the People's Republic of China? Is it the Kingdom of China? Or is it the Commonwealth of China? Have a look at your options. Dhyan se dekho and answer accordingly. What is the official name of China? China ka official naam kya hai? Dhyan se dekho.
वी हैव डन दिस मल्टीपल टाइम्स. मैंने इसको फ्री क्लास में भी मल्टीपल टाइम्स कराया है, मैंने इसको पेड क्लासेस में भी मल्टीपल टाइम्स कराया है. तो जिसने भी थोड़ा बहुत भी इसको देखा होगा, आपका जवाब आना चाहिए. वेरी गुड मुस्कान शर्मा, एब्सोल्युटली करेक्ट. आदित्य राज, प्रज्ञा झा, पंकज कुमार राय, यशस्वी अग्रहारी, बेस्ट विंग जगदीश रायगर, एकदम सही है. सो इफ यू रिमेम्बर, हमने अच्छे से डिस्कस करा था हाउ द टू गवर्नमेंट्स ऑफ चाइना वॉज फॉर्म्ड. यस, हाउ द टू गवर्नमेंट्स ऑफ चाइना वॉज फॉर्म्ड, हमने इसको डिस्कस करा था. आई रिमेम्बर टेलिंग यू ऑल अबाउट द कोमिंगतांग, आई रिमेम्बर टेलिंग यू ऑल अबाउट द चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी और कैसे कैसे वो कहाँ कहाँ पे फॉर्म हुए थे, वो भी हमने देखा था. तो अगर आप देखते हो, द पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना बेसिकली वर्क्स इन द चाइनीज मेनलैंड. और अगर हम रिपब्लिक चाइना की बात करते हैं, तो द रिपब्लिक ऑफ चाइना इज करेंटली वर्किंग इन ताइवान. वो जो टू नेशन थ्योरी के तरह ताइवान था ना, बेसिकली वहां पे ये बन रहा है. सो दिस इज द टू वंस, दीज आर द टू आंसर्स. द नेक्स्ट क्वेश्चन, अ सिक्योरिटी पैक्ट हैज रिसेंटली बीन साइंड बिटवीन चाइना एंड द सोलोमन आइलैंड्स. Who is the current president of the Solomon Islands? किसने साइन करा है ये डील चाइना के साथ? The security pact between China and Solomon Islands. Anote Tong, Manase Sogavare, Buchtar Tabuni या Benny Wenda. ध्यान से देखिए. Security pact साइन हुआ है between China and Solomon Islands. Current president कौन है Solomon Islands के? All of you know, Solomon Islands, Melanesia का एक पार्ट है. इट इज़ अ पार्ट ऑफ द साउथ पैसिफिक ओशन एंड इट इज़ वेरी वेरी क्लोज टू ऑस्ट्रेलिया. इसकी वजह से ऑस्ट्रेलिया बहुत ज़्यादा डरा हुआ है कि अब चाइना तो मेरे बगल में टेक्निकली आकर बैठ गया. ध्यान है ये वाला. एंड अब चाइना जो है वो मार्शल आइलैंड से भी बात कर रहा है. एंड सोलोमन आइलैंड्स के साथ साथ एक और आइलैंड किरीबती, ये आइलैंड ने भी एक तरीके से ताइवान से अपने रिलेशन तोड़ लिए. आई एम श्योर ये न्यूज़ अभी आप लोगों को अलग नहीं लग रहा होगा. दोज ऑफ यू हु हैव बीन वॉचिंग माई क्लासेज फ्रॉम द बिगिनिंग, आई रियली डोंट थिंक ये वाला टॉपिक पे कोई प्रॉब्लम है. बच्चे लोग, कोई प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में? कोई प्रॉब्लम है इस टॉपिक में? द आंसर इज एब्सोल्यूटली मनासे सोगावरे. ठीक है, शुड बी मूव ऑन. नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं. ऑल राइट, द नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर टूडे, विच कंट्री वॉज एनेक्स्ड बाई चाइना इन 1950 में कौन से कंट्री को चाइना ने एनेक्स कर लिया था? एंड इफ यू रिमेंबर, दैट वाज द बेसिस ऑफ द पंचशील अग्रीमेंट विच वाज लेटर साइंड. हमने जो पंचशील अग्रीमेंट बनाया था ना, इसी के बेसिस पे बनाया था. भाई चाइना ने हमसे बोला आओ बात करते हैं, हमें बोला कि भाई इस कंट्री के बारे ज़्यादा मत बोलो आप. हमारा पंचशील अग्रीमेंट फिर नेहरू जी ने जो है वो बनाया था. रिमेंबर दैट, एब्सोल्युटली करेक्ट. सी ए जगदीप गढ़वाल, एब्सोल्युटली करेक्ट. मुस्कान शर्मा, यशस्वी अग्रहारी, बेस्ट विंग पंकज कुमार राय, प्रज्ञा झा, सही है. सो द आंसर इज तिबेत. सो तिबेत वॉज एनेक्स्ड बाय चाइना इन 1950. द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द कैपिटल एंड करेंसी ऑफ द सोलोमन आइलैंड्स? व्हाट इज द कैपिटल एंड द करेंसी ऑफ द सोलोमन आइलैंड्स? होनेरा लीरा, ग्वाडाकनाल पीसो, होनेरा द सोलोमन आइलैंड्स डॉलर, वनातू एंड ऑस्ट्रेलियन डॉलर. ध्यान से देखो, इट्स एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन. ध्यान से देखिए बच्चे लोग, होनेरा दो जगह पे है. वेरी गुड यशस्वी अग्रहारी. मुस्कान, सी ए जगदीप गढ़वाल, कुछ एक जगह पे गलती कर दिया. आदित्य राज, एब्सोल्युटली करेक्ट. भाई होनेरा तो कैपिटल है ही है, एंड होनेरा इज लोकेटेड इन अ आइलैंड विच इज नोन एज ग्वाडाकनाल. इसका लेकिन जो करेंसी है ना गाइज, दैट इज द सोलोमन आइलैंड डॉलर. दैट इज द रीजन कि इन दोनों में अगर आप देखते हो, द आंसर इज सी होनेरा, द सोलोमन आइलैंड डॉलर. द आंसर इज सी. द नेक्स्ट क्वेश्चन, द बो डेक्लेरेशन वॉज रिलीज इन 2018. द बो डेक्लेरेशन डील्स विथ विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज? तिबेत, हांगकॉन्ग, ताइवान और सोलोमन आइलैंड्स. हैव अ लुक एट द क्वेश्चन. बो डेक्लेरेशन किसके साथ रिलेटेड है? तिब्बत के साथ, हांगकॉन्ग के साथ, ताइवान के साथ या सोलोमन आइलैंड्स के साथ? चलो आपको एक हिंट देती हूँ. ऑस्ट्रेलिया ने बेसिकली एक बो डेक्लेरेशन निकाला था. ऑस्ट्रेलिया ने एक बो डेक्लेरेशन करा था
उसको बहुत डर था कि उसके आसपास चाइना की एक्टिविटीज की वजह से प्रॉबेबली ऑस्ट्रेलिया एक तरीके से थ्रेटन हो जाएगा. तो 2017 में आफ्टर साइनिंग अ डील विद सोलोमन आइलैंड्स, ऑस्ट्रेलिया के साथ एक डील साइन हुई थी. अब तो जवाब समझ में आ रहा है ना? एब्सोल्युटली. सीए जगदीप गढ़वाल, आदित्य राज, करेक्ट. ऑस्ट्रेलिया के बगल में कौन सा आइलैंड है, सोच के देखो. एकदम सही, सोलोमन आइलैंड्स. द आंसर इज डी. गाइस, पांच क्वेश्चन में ये बताइए कितना स्कोर आया है आप लोग का. आई जस्ट वांट टू नो हाउ मच यू गाइस हैव स्कोर्ड इन द लास्ट कपल ऑफ मिनट्स. कितना स्कोर आया है आपका बताइए, कितना स्कोर आया है. हाउ मच हैव यू गाइस स्कोर्ड? गुड मुस्कान, बेस्ट विंग, गुड. फाइव किसी का आया है? वेरी गुड आदित्य, वेरी वेरी गुड. अपार्ट फ्रॉम दैट, अरे क्या हुआ यशस्वी बताइए. वेरी गुड जगदीप गढ़वाल, आप बताइए. हाउ मच आर यू पीपल स्कोरिंग, टेल मी योर स्कोर्स. यार शर्म क्या कर रहे हो आज, तो आपको मतलब देखना चाहिए कि आप लोग कैसा स्कोर कर रहे हो. गलत भी आए तो चलेगा, आई मीन किसी और का खाके थोड़ी ना कर रहे हैं, अपना गलत कर रहे हैं. डजेंट मैटर, वट एवर योर स्कोर इज, जस्ट बी ओपन एंड फ्लूएंट अबाउट इट. दो भी आया, एक भी आया, जीरो भी आया तो चलेगा, बट जस्ट लेट मी नो सो दैट आई कैन नो किस पे ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करना है ना. एब्सोल्यूटली प्रज्ञा, गुड. चलो भाई नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं. सो द नेक्स्ट टॉपिक एज आई टोल्ड यू वुड बी द ईरान डील, याद है ना, जो जॉइंट कॉम्प्रीहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन. अब देखो ये वाला, इन विच ईयर वॉज द जॉइंट कॉम्प्रीहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन साइंड. किस साल में हमने जॉइंट कॉम्प्रीहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन साइन करा था? वेरी गुड समृद्धि, वेरी गुड यशस्वी. अच्छा, कैन एनीवन टेल मी कि ईरान ने न्यूक्लियर नॉन पॉलिफरेशन ट्रीटी ये कौन से ईयर में साइन की थी? आज दोपहर के क्लास में हमने इसको डिस्कस भी किया है. इन विच ईयर डिड ईरान साइन द न्यूक्लियर नॉन पॉलिफरेशन ट्रीटी? शाह ऑफ ईरान ने न्यूक्लियर नॉन पॉलिफरेशन ट्रीटी कौन से ईयर में साइन की थी? वेरी गुड आदित्य राज, 1968. द न्यूक्लियर नॉन पॉलिफरेशन ट्रीटी वॉज साइंड बाय ईरान इन द ईयर 1968. इट वॉज रेटिफाइड और ब्रॉट इन टू फोर्स इन 1970. बहुत अच्छे. अच्छा भाई अगले क्वेश्चन पे आते हैं. अच्छा बाय द वे, ये जेसीपुआ किसके बीच साइन हुआ था? हु आर द टू पार्टीज जिसके बीच ये साइन हुआ था, बता दो. काउंटर क्वेश्चन, कौन से दो पार्टीज थे या हु आर द टू सिग्नेटरीज, हु आर द टू बॉडीज या टू पार्ट्स हु हैड एक्चुअली स्टार्टेड राइटिंग दिस? जल्दी से बताइए. ओनली यूएसए, ईरान तो था, एकदम सही जगदीप गढ़वाल. वॉट अबाउट दी अदर्स, किसके साथ साइन करा था? सिर्फ यूएसए था, सिर्फ यूएसए था बच्चे लोग. वॉज इट ओनली यूएसए, वॉज इट ओनली यूएसए? ध्यान से देखो भाई, P5 कंट्रीज के साथ था, P5+1, याद है ना? P5 कंट्रीज कौन है भाई? जो यूएनएससी के परमानेंट मेंबर्स है, यूएनएससी के परमानेंट मेंबर्स, यूएसए, यूके, चाइना, हाँ प्लस जर्मनी, एब्सोल्युटली. यूएसए, यूके, चाइना, फ्रांस, एकदम सही. चलिए द नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इंटरनेशनल बॉडी कंडक्ट्स इन एक्सटेंसिव इंटरनेशनल इंस्पेक्शंस टू मेक श्योर दैट द एनपीटी इज नॉट वायलेटेड एंड इट इज ऑल्सो नोन एज द न्यूक्लियर वॉचडॉग? इज इट द इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी? Is it the International Nuclear Regulators Association? It is the Nuclear Energy Agency or the World Nuclear Agency? Dhyan se dekho. Very good. Very, very good, guys. Ehsas Raj, C.A. Jagdeep Gadhwal, Yashasvi Agrahari, Aditya Raj, Best Wing. Very good, guys. गाइज होपफुली ये क्वेश्चन में प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, यू पीपल कैन आंसर द क्वेश्चन, उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रहा है. यस,
सीता कुमारी, गलत हो गया बच्चे ये जवाब। सो जैसा कि मैंने आप लोगों को सुबह में बताया था कि जब एनपीटी बना था तो ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि कौन देखेगा कि कोई कंट्री जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स ना बनाए। इसी वजह से आप क्या नोटिस करोगे कि एक न्यूक्लियर वॉचडॉग जो है वो बनाया गया था, एक ऐसी बॉडी बनाई गई थी जिसका काम यही था कि वो लोग सुपरवाइज करे कि किसी और कंट्री में कोई भी और कंट्री एक तरीके से ये चीज़ ना कर पाए कि वो अपने खुद के न्यूक्लियर वेपन्स बना के बैठ जाए। इस बॉडी का नाम था द इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। कैन एनीवन टेल मी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी कौन से ईयर में बनी थी? विच ईयर वॉज द IAEA फॉर्म्ड इन? ईयर बता दो और इसका हेडक्वार्टर बता दो कहां पे है, तब मैं मानू। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। हाय श्रेया वर्मा, हाँ 1957, एब्सोल्यूटली करेक्ट। और इसका जो हेडक्वार्टर है गाइस, दैट इज इन वियना। ये आपका वियना में है, ऑस्ट्रिया में। श्रेया वर्मा आज ही शुरू करा है बच्चे, मतलब आई वॉज सो बिजी इन दी लास्ट फ्यू डेज। मैं आपको क्या बताऊँ, आई वॉज टेकिंग अराउंड 6 to 7 hours ऑफ क्लासेस डेली। मेरे इतने सारे पेड क्लासेस थे, इतने सारे फ्री क्लासेस थे, करते करते पगला गई थी मैं लास्ट में। सो फाइनली आई हैड डिसाइडेड कि भाई आज तो मुझे देना ही है, तो आई एक्चुअली सैट डाउन टुडे। आज मेरा 3 घंटे का क्लास है सिर्फ, तो उस हिसाब से आई गॉट 3-4 hours। तो एकदम सुबह से बैठ के मैंने धड़ाके में सारा बनाया एंड आई सेंट इट टू द पीपल। होपफुली वो आपको काम लगेगा। बाकी के नोट्स में कल मेरा थोड़ा सा हल्का है, सो टुमारो प्रोबेबली आई विल सेंड अनदर पार्ट, है ना, कल या परसों में आई विल सेंड अनदर पार्ट। फेब्रुअरी वी विल कंप्लीट विद इन दिस वीक। मेरा जो प्लान है ना कि इस वीक में फेब्रुअरी के नोट्स भी आप लोगों तक पहुंचा दूंगी। सो यू गो टू द टेलीग्राम ग्रुप, यू विल फाइंड दी अपडेट। मैं एग्जैक्ट टाइम नहीं बताऊंगी क्योंकि उसके बाद पीपल स्टार्ट बैजरिंग मी, तो एग्जैक्ट टाइम तो नहीं बताऊंगी, लेकिन हाँ इस वीक में आपको फेब्रुअरी तक के नोट्स सारे मिल जाएंगे, टॉपिक लिस्ट एंड फेब्रुअरी का लिस्ट मिल जाएगा। मैंने जनवरी से लेके जून तक का लिस्ट दिया है। द ओनली वन मंथ दैट आई हैव मिस्ड इज मे, तो मे का लिस्ट मैं आपको कल अपडेट कर दूंगी, टुमारो इन द मॉर्निंग। पहली दैट इज माय फर्स्ट जॉब टुमारो, कि कल सुबह सुबह उठ के मैं पहले मे के सारे टॉपिक्स को छानूंगी, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे मे के उसका भी लिस्ट आपको दे दूंगी, ठीक है। अच्छा गाइज, फॉर दोज ऑफ यू हु आर न्यू, हु डू नॉट नो अबाउट माई टेलीग्राम चैनल, प्लीज ज्वाइन दिस चैनल। आप लोग इसका गूगल कर सकते, यू कैन एक्चुअली सर्च इट ऑन टेलीग्राम, क्लैट बी एग्जाम रेडी। इन दिस चैनल यू विल बी गेटिंग अ लॉट ऑफ नोट्स, लेकिन हाँ वो नोट्स तभी काम आएंगे जब आप मेरे क्लासेस कर रहे हो, नहीं तो कुछ समझ में नहीं आने वाला। इट इज़ क्लैट बी एग्जाम रेडी, प्लीज़ डू ज्वाइन दिस। आपको मेरे क्लास के अपडेट्स मिल जाएंगे, यू विल बी एबल टू कम्युनिकेट विथ मी वेन एवर यू डू हैव अ प्रॉब्लम। सो ऑल्सो गाइज, प्लीज़ टेक अ सेशन, प्लीज़ टेक अ मिनट ऑफ योर टाइम एंड मेक श्योर दैट यू गाइज आर लाइकिंग द सेशन, इट विल बी अ लॉट, ठीक है। आई जस्ट रिक्वेस्ट कि आप लोग प्लीज़ सेशन को लाइक कर दीजिए। मैम थैंक यू, वो टॉपिक्स के लिए डिटेल कैसे मिलेंगे अगर खुद से बनाना हो तो। श्रेया वर्मा आई डोंट अंडरस्टैंड आप क्या बोल रहे हो बच्चे, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, आप थोड़ा ठीक से लिखो आप क्या बोलना चाह रहे हो। डिटेल ऑफ द टॉपिक्स एज आई टोल्ड यू, यू जस्ट नीड टू रीड इट आउट, आप उससे रीड कर लो। एंड फिर मैंने आपको बोला है ना द हिंदू के आर्टिकल्स रीड करो, सो आई हैव टॉट द टॉपिक्स टू यू, आप एक बार द हिंदू से रीड करो और फाइनली उन नोट्स को देखो। Everything will be covered over there. Notes में सब कुछ covered रहेगा, tip to toe जो आ सकता है वो सारी चीजें covered रहेंगी, ठीक है। चलिए भाई अगले question पे आते हैं। What is the currency of Iran? ये भी recently बहुत ज़्यादा news में था। आपको पता है Iran एक तरीके से it is the second most sanctioned country of the world till now. मुस्कान शर्मा मैंने notes दे दिया ना, अब बनाओगे क्या? Notes तो दे दिया मैंने। इट इज़ द सेकेंड मोस्ट सैंक्शन कंट्री ऑफ द वर्ल्ड। अब इसी चक्कर में आप लोग नोटिस करोगे कि ईरान में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन आ गया था, उनकी करेंसी टेंस ऑफ थाउजेंड्स में चली गई थी। और बच्चे लोग ध्यान से देखो, ध्यान से क्वेश्चन को देखो,
वॉट इज द करेंसी ऑफ ईरान? आराम से इस क्वेश्चन को देखो. उसने एक नया करेंसी एक तरीके से रिलीज किया है, एक सुपर यूनिट. ओके, व्हाट इज द न्यू करेंसी ऑफ ईरान? चलो क्वेश्चन को मॉडिफाई करो. व्हाट इज द न्यू करेंसी ऑफ ईरान? एक नया डिनोमिनेशन है जो इन्होंने करा है. यस श्रेया वर्मा, ये डेली 7 PM को होगा, मंडे टू फ्राइडे. कोई बात नहीं सुचेता, एब्सोल्युटली करेक्ट आदित्य राज, एब्सोल्युटली करेक्ट आदित्य राज. बच्चे लोग, द आंसर इज तुमान. इतना सारा इन्फ्लेशन हुआ था ना ईरान में कि ईरान का जो करेंसी है वो आज के डेट में 1 रुपी के अगेंस्ट, आप देखोगे ईरान का जो करेंसी है वो इतना खराब है, इतना खराब है, दैट इज इक्वल टू 0.0019 इंडियन रुपी. इतना ज़्यादा वहाँ पे इन्फ्लेशन हुआ था. तो ईरान वालों ने बोला कि भाई हम ऐसे काम कैसे करेंगे, तो उन्होंने अपने इस रियाल को चेंज करके तुमान बना दिया है. सो एज ऑफ नाउ ईरान इज यूजिंग द करेंसी ऑफ द तुमान. गाइज ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, इसको मिस मत करो, ये ना बहुत ही क्रुक्स ऑफ द मैटर है. ईरान में आज का जो हाल है ईरान का, वो समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. आई रिमेंबर सेइंग इट सो मेनी टाइम्स इन क्लास, प्लीज डू नॉट मेक द मिस्टेक ऑफ नॉट रीडिंग द क्वेश्चन प्रॉपरली. गाइज प्लीज रीड द क्वेश्चन, ठीक है? मुझे पता है ऐसे होता है, फ्लो फ्लो में गलत हो जाती है, मगर ये गलत नहीं करना है अपने को. यही गलती एग्जाम में होती है, एंड दैट इज वॉट मेक्स यू लूज मार्क्स, सो वी डोंट वॉन्ट टू डू दैट, राइट? द नेक्स्ट क्वेश्चन. Iran has agreed on a long-term deal on its nuclear program with a group of world powers known as the P5+1. Which of the following is not a part of this? We've just discussed the answer. Iran ne apne nuclear program ke liye ek group of world powers ke saath ek deal kara tha. Inme se kaun sa country P5+1 ka part nahi hai? UK, France, जापान, रशिया. गाइज एक काम करो, अब ये लिखो कि P5+1 में कंट्रीज के नाम मुझे लिख के बताओ कौन कौन से हैं. विच कंट्रीज आर अ पार्ट ऑफ P5+1? एक सेंटेंस में लिखना 5-6 नाम, ऑल द 6 नेम्स इन 1 लाइन. क्विकली राइट इट डाउन. भाई एक एक करके, USA तो रहेगा ही, उसके बाद कौन है बताइए, 1 लाइन क्विकली. एकदम सही प्रज्ञा झा, वेरी गुड, वेरी फास्ट. यूके, यूएस, चाइना, रशिया, फ्रांस, सही है. गुड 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 गुड. द नेक्स्ट क्वेश्चन. In 1953, which country proposed to share its non-military nuclear technology, the training, the materials with nations around the world in an effort to win hearts and minds and dominate the nuclear market? इस particular चीज का एक नाम था. This was known as the Atoms for Peace. Hello, Shreshth Verma. इसको हम एटम्स फॉर पीस कहते थे. ध्यान से देखो, ये एटम्स फॉर पीस कौन से कंट्री ने निकाला था, किस कंट्री ने दुनिया को डोमिनेट करने के लिए, एक तरीके से उनको अपने ग्रुप में लाने के लिए, उनको नाटो को ज्वाइन कराने के लिए उन्होंने बोला कि सब लोग एक साथ आओ, हम तुम लोग सबको न्यूक्लियर पॉलिसीज जो है वो देंगे. इसी कंट्री ने, अगर आप नोटिस करो तो पूरे दुनिया में न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन किया, मतलब अब सारे कंट्रीज के पास वेपन्स आ गए. तो 1970s में वो बोलने लगा कि भाई सबके पास न्यूक्लियर वेपन्स आ गए, ये तो बात बहुत गलत है, हमने तो सिविलियन प्रोग्राम के लिए बोला था, तो तुम लोग अब मेरे साथ न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्राई करो. NPT को निकाला, एकदम फोर्स करके सारे कंट्रीज को उसने बोला NPT साइन करो, सारे कंट्रीज से वेपन्स एक तरीके से गिव अप करवाए, और साथ ही साथ वो बैठ के अलग तरीके से पाकिस्तान को नर्चर कर रहा था. तो पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे अब्दुल कादिर खान, आई टोल्ड यू द स्टोरी ऑल्सो, कैसे वहाँ से वो जाके न्यूक्लियर वेपन्स के ब्लूप्रिंट्स पाकिस्तान ले आए, एंड इन्हीं ने एक तरीके से बहुत सारे कंट्रीज को हेल्प करा, चाइना को हेल्प करा न्यूक्लियर प्रोग्राम में, और पाकिस्तान हेल्प ईरान इन इट्स न्यूक्लियर प्रोग्राम,
बहुत सारे कंट्रीज को इसने हेल्प करा, और इस चक्कर में ही ऑल्सो बिकेम द फादर ऑफ द न्यूक्लियर प्रोग्राम इन पाकिस्तान. अच्छा एक बात बताओ, इंडिया के फादर ऑफ इंडियाज न्यूक्लियर प्रोग्राम कौन है? हु इज इंडियाज द फादर ऑफ इंडियाज न्यूक्लियर प्रोग्राम, ये कौन है? जल्दी से, द फादर ऑफ इंडियाज न्यूक्लियर प्रोग्राम. नेहरू? पागल हो गए हो क्या? नेहरू जी के टाइम 1970 तक नेहरू बैठे थे क्या? जगदीप गढ़वाल, सोच के जवाब दीजिए. इंडिया का न्यूक्लियर प्रोग्राम, पोखरण वाला मूवी नहीं देखा है आप लोगों ने? पोखरण वाला मूवी बच्चे, एकदम सही, इट इज एकदम सही है बेटा. होमी जे भाभा, एकदम सही, एब्सोल्यूटली करेक्ट गाइस. सो द आंसर हियर इज होमी जे भाभा शास्त्री. चलिए कोई नहीं, द नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्ट अबाउट द नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ऑफ 2020? ध्यान से क्वेश्चन को देखो, लुक एट द क्वेश्चन इन अ वेरी वेरी डिटेल्ड मैनर. विच वन डू यू थिंक इज द करेक्ट आंसर? इट प्रपोजेस स्वीपिंग चेंजेस इन द एजुकेशन सिस्टम फ्रॉम द प्री प्राइमरी लेवल टू द PhD लेवल and skill development. It states that the universities in the top 100 of the world can set up their campuses in India. C, it expects that India will achieve 60% gross enrollment ratio by 2030. It suggests the NAAC to be merged with UGC and AICTE. अरे श्रेष्ठ वर्मा, एकदम सही बच्चे, यू नो, थैंक यू सो मच फॉर द करेक्ट आंसर बच्चे, यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट. एवरीवन क्लैप फॉर श्रेष्ठ, कम ऑन गाइस, क्लैप फॉर श्रेष्ठ. ध्यान से देखो क्वेश्चन को, ध्यान से क्वेश्चन को देखिए, धीरे धीरे जवाब दीजिए, बट मेक श्योर वो आंसर सही हो. ये टफ क्वेश्चन है, दिस क्वेश्चन इज अ वेरी टफ क्वेश्चन. ये वही गुगली क्वेश्चन है जो कभी कभी क्लैट में आती है हमें. देखो भाई, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में आपको पता है हमें बोला कि 10+3 हटाओ, 5-3-3-4 वाला एक स्कीम लेकर आओ, याद है? उसने फिर हमें बोला कि एमफिल हटाओ, एमफिल नौटंकी है, इसको हटाओ. उसके बाद उसने बोला कि भाई एटलीस्ट क्लास 5 तक बच्चों को नेशनल लैंग्वेज में पढ़ाओ, उनका जो भी मदर्स टंग है वो मदर्स टंग में पढ़ाओ. भाई पूरे दुनिया में, पूरे इंडिया में देयर शुड बी वन पायनियर यूनिवर्सिटी. मेडिसिन और लॉ को छोड़ के सिर्फ एक यूनिवर्सिटी होना चाहिए या एक रेगुलेटिंग बॉडी होनी चाहिए. मल्टीपल रेगुलेटिंग बॉडीज होने से बहुत सारा प्रॉब्लम होता है इस चक. और इट ऑल्सो सेड कि 2030 तक ऑलमोस्ट ऑल आर स्टूडेंट्स, 100% स्टूडेंट्स जो है उनको ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो करना चाहिए. इज इट क्लियर? 100% स्टूडेंट्स को ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो का जो है वो ध्यान देना चाहिए. SSD बच्चे मेरा, आपने सुबह का क्लास नहीं करा है? हैव यू नॉट डन द क्लास इन द मॉर्निंग? सुबह वाला क्लास नहीं करा बच्चे? प्लीज वो वाला कर लो. 5-3-3-4 जो है इट इज बेसिकली कि भाई जैसे हमारा आज एग्जाम होता है ना 10+2, तो क्लास 10 में एग्जाम देते हो, क्लास 12 में एग्जाम देते हो. अब बोला है कि 5-3-3-4 ऐसे करके. सुचेता चक्रवर्ती, मैंने ऑलरेडी क्लास का लिंक जो है वो आपको फॉरवर्ड कर दिया है. आई हैड ऑलरेडी फॉरवर्डेड इट इन द ग्रुप. कल का क्लास का लिंक मैं आज ही भेज दूंगी, ठीक है सुचेता? आई एम सॉरी, भूल गई होंगी सुबह में, बट मैं कल से पक्का से भेज दिया करूंगी. नहीं तो आप लोग ऐप में जा सकते हो मेरे, वहां पे आपको मेरा लिंक वो मिल जाएगा. मेरे पेज पे जाओ, मेरा रूटीन आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है? ऑलराइट एवरीवन, तो द आंसर हियर इज सी. इट एक्सपेक्ट्स दैट इंडिया विल अचीव 100% ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो बाय 2030, ठीक है? ये है नेक्स्ट क्वेश्चन.
The National Education Policy of 2020 was based on the recommendation of which committee? Yashpal Committee, TSR Subramaniam Committee, the National Knowledge Commission, or the Kasturi Ranjan Committee? Yashpal Committee, TSR Subramaniam Committee, National Knowledge Commission, या कस्तूरी रंजन कमिटी? पूर्वी सिंह वेरी गुड, प्रज्ञा झा वेरी गुड, एहसास राज गुड, आदित्य राज बेस्ट विंग, मुस्कान शर्मा, अरे भाई जल्दी जवाब दो, व्हाट डू यू हैव टू लूज? तुम्हारे पैसे थोड़ी ना लग रहे गलत जवाब देने में, दो ना, हाउ डज इट मैटर? एकदम सही. द नेशनल एजुकेशन पॉलिसी वॉज बेस्ड ऑन द रिकमेंडेशंस ऑफ द कस्तूरी रंजन कमिटी. सही है. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं. हेलो सत्यम सर, फैन क्लब, क्या नाम है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हेन वॉज द लास्ट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी रिलीज्ड? भाई इस बार तो 2020 में हुआ है, इसके पहले नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कब रिलीज हुआ था? इसके पहले नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कब रिलीज हुआ था? ध्यान से देखो, आज सुबह के क्लास में हमने इसको डिटेल में डिस्कस करा है कि भाई इस बार जो पॉलिसी रिलीज हुई वो ऑलमोस्ट 34 इयर्स के गैप के बाद रिलीज हुई थी, इसीलिए ये हाईली नीडेड, इट वाज वेरी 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 नीडेड, इतना ज्यादा नीडेड था कि क्या बताए. इसी वजह से बहुत ही ज्यादा चेंजेस लेकर आया, ये पूरा एजुकेशन सिस्टम को रिवैम्प करने की बात कर रहा है. एकदम सही. सो द आंसर इज 1986. अभी मैं नहीं बता सकती पंकज, अभी इट्स टू अर्ली, ठीक है, और मुझे पता नहीं आप कौन सा एग्जाम दे रहे हो. सो या यस, द आंसर इज 1986. जल्दी से चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे. द विजन ऑफ द NEP इज इन सिंक विद गोल डैश ऑफ द यूनियन यूनाइटेड नेशंस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल विच एंश्योर्स इंक्लूसिव एंड इक्विटेबल क्वालिटी एजुकेशन and promotes lifelong learning opportunities for all. Goal 1, Goal 2, Goal 3, Goal 4. Again, ये googly वाला question है, बहुत सारे लोगों को इसका जवाब नहीं पता होगा, तो डरने की जरूरत नहीं है, इसका जवाब आधे से ज्यादा 90% लोगों को नहीं पता है, ठीक है, you don't have to worry. एकदम सही प्रज्ञा. So yes, the answer is Goal 4. The next question, recently, the AICTE has granted the approval to 19 engineering colleges in 10 states, and this is done to conduct the courses in English in 6 Indian languages. Which schedule of the Indian Constitution deals with languages? Simple question hai yaar, isse simple kya hi aayega batao. 3rd schedule, 7th schedule, 8th schedule or the 10th schedule? Acha bata do, 3rd schedule kiske sath deal karta hai? What does the third schedule deal with? Fatak se, counter question. What does the third schedule deal with? What does the third schedule deal with, guys? Quickly. हाँ फ्यूचर एडवोकेट, मैं नॉर्मली तो मैं बड़ी बदसूरत लगती हूँ ना, मतलब ऐसे बोल रहे हो मैम आज आप सुंदर लग रहे हो, मतलब नॉर्मली मैं बहुत बदसूरत लगती हूँ, हद बात है. एब्सोल्युटली, द थर्ड शेड्यूल डील्स विद ओथ्स एंड एफर्मेशंस. एब्सोल्युटली, ओथ एंड एफर्मेशन. सेवन शेड्यूल किसके साथ डील करता है, जल्दी से बताओ. सेवन शेड्यूल किसके साथ डील करता है? टेंथ का भी बता दो साथ में. सेवन शेड्यूल क्विकली गाइस, सेवेंथ एंड टेंथ एक साथ, जल्दी से बताओ, जल्दी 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 से रिविजन करो भाई. हाँ टेंथ तो भाई मैम डिफेक्शन से करता है, ये तो एकदम मतलब सबको पता है. सेवन शेड्यूल डील्स अबाउट द सेपरेशन ऑफ पावर्स. एब्सोल्युटली करेक्ट सीता कुमारी, सेपरेशन ऑफ पावर्स के साथ डील करता है भाई. यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट की बात करता है ना, यूनियन
स्टेट कॉन्करेंट, इसके अलावा एक और लिस्ट है वैसे रेसिड्यूरी लिस्ट, इसको भूलना मत, ये बहुत इंपॉर्टेंट लिस्ट है. चलो सो विद दैट गाइज वी कम टू एन एंड विद द सेशन ऑफ टुडे. थैंक यू एवरी वन फॉर बींग ऑनलाइन. आई होप यू गाइज इंजॉय द सेशन. याद रखो ये जो क्लासेस होंगे वो रोज 7 PM रात को होंगे. इट वुड बी देयर फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे ऑन अ डेली बेसिस. दिस इज गोइंग टू बी अ सीरीज फॉर ऑल ऑफ यू, है ना, ये एक सीरीज होगा आप लोग सबके लिए. इसका जो पावर पॉइंट है मैं अभी डाल दूंगी आपके टेलीग्राम ग्रुप में, मैं डाल दूंगी ताकि आप लोग खुद से भी इसको प्रैक्टिस कर पाओ. ठीक है, सो विद दैट गाइज थैंक यू फॉर बीइंग ऑनलाइन. प्लीज टेक केयर ऑफ योर सेल्फ एवरीवन. Hello everyone, a very very good evening to all of you. Good evening everyone. I hope audio video visible hai. Hello Sudiksha, hello Shreya, hello Pragya, hello Vishal, hello Soumyadeep Mandal. A very very good evening to all of you guys. I'm so sorry, कभी कभी क्या होता है ना इस session के चक्कर में हमें कभी कभी दिखता है और कभी कभी नहीं दिखता है कि कितने लोग हैं नहीं हैं. तो जिनका नाम नहीं ले पा रही हूँ I'm sorry for that, but I hope audio video clear है. And you people can see the screen absolutely clearly. There is no problem there. Hai na? Guys, quickly just do one help. Just help me out. Make sure that you guys are liking the session. The more you guys like the session, the more good it will be for us. Hamein samajh mein aayega ki session mein kitne saare log aa rahe hain. And aaj subah humne daily news analysis kara tha hamare app ke session mein. And while doing the daily news analysis, humne bahut saari achhi achhi topics jo hai wo discuss ki thi. वी हैड डिस्कस्ड एक्चुअली ओनली वन आर्टिकल, बट दो तीन आर्टिकल डिस्कस करा था, बट आज काफ़ी अच्छे अच्छे आर्टिकल न्यूज़पेपर्स में आए थे. सो टुडे रफली आई हैव अराउंड 30 MCQs फॉर यू. आज हमारे पास 30 MCQs का एक सेट बना है. नाउ एज आई टोल्ड यू, मैं आपको वादा नहीं कर सकती कि रोज़ हम 15 करेंगे, मतलब मिनिमम आई विल गिव यू एटलीस्ट 15 एंड मैक्सिमम आई विल गिव यू 30. अच्छा, वन मोर अनाउंसमेंट गाइज, वेरी सून हम लोग आपके लिए, मैं आपके लिए पर्टिकुलरली लीगल के MCQs भी लेकर आ रही हूँ. So many of you, and it's going to be a 1000 question MCQ marathon. ऐसा होगा कि हर session में हम करीबन 30 to 40 MCQs करेंगे, and this will happen every Monday and every Thursday. तो मैं आपको एक topic पढ़ा दिया करूँगी, उसके ऊपर आपको 2-3 दिन time रहेगा, and then we will do legal MCQs with the paragraph. So I hope वो भी आपको बहुत काम देगा, but that we'll do on Monday and Thursdays on YouTube, and उसी के practice sessions we will have on our app also. तो आप उससे ज्वाइन करके यू कैन डेफिनेटली यू नो हैव अ लुक एट इट. नाउ लेट्स स्टार्ट दी क्लास टुडे. गाइज एज यू नो दैट वी हैव टू प्रोग्राम्स विद अस. एक हमारा प्लस प्रोग्राम है, एक हमारा आइकॉनिक प्रोग्राम है. द आइकॉनिक प्रोग्राम इज एक्चुअली गोइंग टू हेल्प यू इन टेकिंग योर एंट्रेंस एग्जामिनेशन टू द नेक्स्ट लेवल. आपका 1-to-1 मेंटरशिप होगा. यू कैन एक्चुअली रेज योर हैंड. बाई रेज योर हैंड का मतलब है कि आप डायरेक्टली आ सकते हो, एंड थ्रू योर वॉइस यू कैन एक्चुअली टॉक टू मी. यू कैन एक्सप्लेन वॉट प्रॉब्लम यू आर फेसिंग. You can also actually go to for the live doubt solving. So it's going to be very, very, it's very, very proactive for everyone. You can talk to any iconic aspirant. They will obviously tell you for the same. आपके स्क्रीन पे अगर आप देख रहे हो तो प्राइसिंग प्लान्स जो है वो दिए हुए हैं. सो इफ देर इज एनी डाउट विथ ऑल ऑफ दिस, यू कैन ऑलवेज रीच आउट टू मी ऑन माई टेलीग्राम चैनल. माई टेलीग्राम चैनल इज क्लैट बी एग्जाम रेडी. यू कैन ऑलवेज ज्वाइन दिस. And you can text me over there. मुझे टैग करके आप टेक्स्ट कर सकते हो. I will actually get you in touch with some of the most important people who can help you out with the same. Guys, कल ही हमारा नया बैच लॉन्च हो रहा है, the Law Samurai batch. And the Law Samurai batch is going to be a very comprehensive batch for everything. Muskan Sharma, आप लेट नहीं हैं. Then we have this special class series for all of you to understand your life in an NLU with some of the top educators of Unacademy. We have an Unacademy Legal Adalat coming up on the 7th of August from 7 PM. And for any of your doubts, you can always call up our counselors on the number given on your screen. These are the numbers jo yahan pe diye hue hain. You can call up from Monday to Friday 10 AM to 7 PM. That said, let's start. Ye tha hamare aaj ka topic list. Ye jo The Hindu hai na, uska topic list tha aaj ka. आई एम प्रिटी श्योर आप लोगों ने सुबह का क्लास जो है हमारे ऐप पे कराई होगा,
और हमने कुछ एक आर्टिकल्स डिस्कस करे थे. लेट्स नॉट वेस्ट एनी टाइम एंड लेट्स गो डायरेक्टली टू द क्वेश्चंस. द फर्स्ट क्वेश्चन, इनफ रहेगा श्रेया वर्मा, मैं जितना कराती हूँ ना वो आपके कंपेंडियम से ज्यादा होगा. अगर आप नोटिस करोगे तो आपके कंपेंडियम से ज्यादा होगा हमारे नोट्स, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है. इफ यू आर फॉलोइंग माई क्लासेज इट्स मोर देन इनफ फॉर यू, मच मोर देन इनफ फॉर यू, ट्रस्ट मी ऑन दैट. तो इतना ही आपके लिए काफी है, इतना ही कर लो तो वो बहुत ही ज्यादा होगा. ठीक है, शुरू करें, शुड बी स्टार्ट. ऑल राइट, द फर्स्ट क्वेश्चन, Antarctic Treaty was signed in which year? In which year was the Antarctic Treaty signed? याद है हमने Antarctica Bill के बारे बहुत discussion किया है. The Antarctica Bill in Parliament recently एक तरीके से ये act बन चुका है. It has been passed by Parliament, guys. Quickly poll in your answers. कौन से दिन में हमारा एक तरीके से the Antarctic Treaty was signed? Quickly tell me. Very good Sudeeksha Jha, absolutely correct. Others, बहुत स्लो जवाब दे रहे हो आप लोग. आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर्स, प्लीज डोंट बी लेट, क्विकली पोल इन योर आंसर्स. देखो, वेरी गुड प्रज्ञा, वेरी गुड मुस्कान, वेरी गुड बेस्ट विंग. बाकी लोग कहाँ गए, सब इतना स्लो क्यों आ रहे हैं? Guys, did you people actually get the link or not? I hope सबको link वगैरह जो है वो मिल गया. Okay, great. So इसका जो जवाब होगा, you are absolutely correct. The answer to this question is going to be C, 1959. The Antarctic Treaty, guys, was signed in the year 1959. The next question. अच्छा, इसके बारे अगर आप जानते हैं, इस टाइम में देर वर अप्रॉक्सिमेटली 12 कंट्रीज जिसने 1959 को इसको लिखा था. देर वर 12 कंट्रीज हु एक्चुअली साइन दिस अग्रीमेंट, एंड व्हेन दे साइन दिस अग्रीमेंट इनका काम यही था कि एंटार्क्टिका को किसी तरीके से डीमिलिटराइज किया जाए. आर यू अंडरस्टैंडिंग कि जो भी लोग वहाँ पे मिलिट्री वगैरह भेज रहे हैं वो चीज़ हटाई जाए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया है. तो दैट इज द रीजन उस जमाने में इसको साइन करा गया था. द नेक्स्ट क्वेश्चन, consider the following with respect to permafrost. Any ground which remains permanently frozen at 0 degree for 1 year is considered to be permafrost. Permafrost is found only in the Antarctic region. ध्यान से देखिए question को. It's a very very simple question. It's asking you about permafrost. Tell me which one you think is the correct answer. Permafrost. Again Antarctic से related है. Recently वहाँ पे बहुत सारे glaciers जो है वो melt कर रहे हैं, उसको लेके काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अगर आप देखो तो न्यूज़ में बना हुआ है कि देर आर सर्टेन डूम्सडे ग्लेशियर है वहाँ पे जो तब गलता जा रहा है, उसकी वजह से एक तरीके से द वर्ल्ड इज गोइंग इनटू डूम, ऐसे करके क्वेश्चंस आ रहे हैं. यस, क्विकली गाइस पोल योर आंसर्स. इतना स्लो हो यार तुम लोग, मतलब थोड़ा सा अगर डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछो तो तुम लोग सब एकदम भाग जाते हो, लिटरली एकदम बोरिया बिस्तर बांध के. गाइस इमेजिन ये क्वेश्चन आपके क्लैट में आ रहा है, आपका क्या जवाब होगा? एंड यू हैव टू आंसर दिस. This is the question which will take you to the NLU or it will not take you to the NLU. दोनों में से तो एक चीज है. Now answer. Okay, प्रज्ञा झा, बाकी लोग एक ही इंसान ने अभी तक जवाब दिया है, बाकी सारे एकदम हाथ में हाथ धरे बैठे हैं कि भाई कोई तो जवाब दे. जिसको मैम बोलेगी कि भाई सही जवाब दे रहे हैं उनको हम एक तरीके से पकड़ के बोलेंगे कि अब सही है. जल्दी से. Okay. Quickly guys, quickly, I'm waiting for you all. बहुत जल्द, बहुत स्लो जवाब आ रहा है. बच्चा देखो, आराम से सुनिए. इसका जो जवाब होगा, it's going to be D. इस क्वेश्चन का किसी ने सही जवाब नहीं दिया. Let me tell you about this. Permafrost वो ज़मीन होती है which is completely frozen, या तो वो 0 degree पे होती है, मगर ये time period is not 1 year. The time period here is going to be 2 or more years. अरे भाई, 2 साल से ज़्यादा अगर कोई भी ज़मीन 0 degree पे रहेगी तो इसको परमाफ्रॉस्ट एक तरीके से बोला जाएगा. दैट इज वाई स्टेटमेंट 1 हमारा इनकरेक्ट हो गया. फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग, परमाफ्रॉस्ट अगर आप देखते हो
तो हर जगह ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपके एंटार्क्टिक रीजन में पाया जाता है, इट इज़ नॉट कम्प्लीटली करेक्ट। हाँ, इसका एक बहुत मेजर पोर्शन आपको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी मिलता है, जैसे कि आपने आई एम श्योर आपने अलास्का का नाम सुना होगा, यू पीपल मस्ट हैव हर्ड ऑफ द नेम ग्रीनलैंड, आपने साइबेरिया का नाम सुना होगा, आपने कैनेडा का नाम सुना होगा, तो ऐसे बहुत सारे एरियाज में आप देखते हो तो परमाफ्रॉस्ट हमें देखने को मिलता है। दैट इज वाई ऑप्शन टू इज ऑल्सो इनकरेक्ट। परमाफ्रॉस्ट इज नॉट ओनली फाउंड इन एंटार्क्टिक, इट्स फाउंड इन द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर एज वेल इन दीज एरियाज एज आई हैव लिस्टेड फॉर यू। द नेक्स्ट क्वेश्चन, विच यूनियन मिनिस्ट्री इज एसोसिएटेड, विच यूनियन मिनिस्ट्री इज एसोसिएटेड विद द आर्कटिक बिल ऑफ एंटार्क्टिक बिल ऑफ 2022। ध्यान से देखो क्वेश्चन को, कौन सी मिनिस्ट्री एसोसिएटेड है? मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। ध्यान से देखो, टेक टू मिनट्स, याद करो इसका कोई ऑर्गेनाइजेशन एक बना है बैंगलोर में, अब इसको देखकर तुम बताओ कि कौन सा जो है वो सही रहेगा, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेस्ट, मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंज, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स या डिफेंस। आराम से सोचो, दो चार मिनट टाइम लो, हमें कोई जल्दबाजी नहीं करनी, वी कैन टेक अ लॉट ऑफ टाइम एंड देन आंसर दिस क्वेश्चन। आराम से एमसीक्यू को देखिए, टेक योर टाइम एंड देन यू आंसर दिस क्वेश्चन क्विकली गाइज। मिनिस्ट्री ऑफ, वेरी गुड सुदीक्षा, एब्सोल्यूटली करेक्ट मुस्कान शर्मा, सुदीक्षा झा, बाकी के बच्चे कहाँ हैं भाई? गाइज लिंक गया है ना टेलीग्राम में सबको? हाँ जी, ग्रेट। सो यस, द आंसर हियर इज मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस। द नेक्स्ट क्वेश्चन, विच कंट्री होस्टेड द 10-day मीटिंग ऑफ पार्टीज टू द एंटार्क्टिका ट्रीटी? रिसेंटली एक कंट्री ने एक पर्टिकुलर मीटिंग होस्ट करा था, ठीक है? ये जो मीटिंग हुई थी उसमें बहुत सारा बात हुआ था कि भाई वहाँ पे बहुत सारे एम्परर पेंगुइन स्पीशीज है जिनको बचाना होगा। दैट इज द रीजन आप देखोगे कि दिस कंट्री एक्चुअली हेल्ड अ पर्टिकुलर कॉन्फ्रेंस टू प्रिजर्व द स्पीशीज ऑफ एंटार्क्टिका। तो ये कौन है? चाइना, जर्मनी, रशिया या इंडिया? चलो एग्जाम बता देती हूँ कहाँ पे हुआ था। दिस हैपेंड इन बर्लिन। अब ये तो बता दो कि बर्लिन कहाँ पे है, अब तो जवाब दे सकते हो। द 10-day मीटिंग ऑफ पार्टीज हैपेंड इन द प्लेस ऑफ बर्लिन। तो इमेजिन करो बर्लिन ने किस में होस्ट करा होगा? अरे बर्लिन सुचेता चक्रवर्ती। हाँ भाई, बहुत सही सुदीक्षा, वेरी गुड मुस्कान, वेरी गुड मुस्कान, वेरी गुड सुदीक्षा झा। भाई बर्लिन इज इन जर्मनी, बी एकदम सही। द आंसर इज बी, जर्मनी। जर्मनी ने इसको एक तरीके से होल्ड करा था, उन्होंने बोला था कि देखो यहाँ पे एक स्पीशीज है जिनका नाम है एम्परर पेंगुइन्स, एंड द एम्परर पेंगुइन्स आर दैट स्पीशीज जिनको पूरी दुनिया अच्छे से जानती है, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उसको हम एक तरीके से प्रोटेक्ट करें। तो वो बहुत कोशिश कर रहा है कि एंटार्क्टिका वाले रीजन में इस चीज़ को प्रोटेक्ट करा जाए, बट आपको पता है ना चाइना वहाँ पे है, चाइना बार बार एक तरीके से उसके एफर्ट्स को ब्लॉक कर रहा है, और ग्लोबल वार्मिंग जो बढ़ी जा रही है उसके एफर्ट को वो ब्लॉक कर रहा है, इसीलिए ये मीटिंग ऑफ कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, मीटिंग ऑफ पार्टीज जो है वो अभी न्यूज़ में थी। द नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स is correct on the Antarctica Treaty? India does not have a right to vote at the Antarctic Consultative Meetings. First statement. Second statement dekho. It covers the area south of 60 degree south latitude. It was signed in 1959 by 12 countries including India. Dhyan se dekho. Jaldbazi mat kariye. Let's take some time and slowly answer the question. Kaun sa aapko isme se sahi lag raha hai? India does not have a right to vote up the Antarctic Treaty. The treaty covers the area south of 60 degree south latitude. It was signed in 1959 by 12 countries including India. Dhyan se dekho, inme se kaun sa statement aapko sahi lag raha hai?
ध्यान से देखो, सी द क्वेश्चन. वेरी गुड सुदीक्षा, वेरी गुड मुस्कान शर्मा, वेरी वेरी गुड, वेरी वेरी गुड. देखो आज के ही पेपर में आया था कि एंटार्क्टिक ट्रीटी में इनिशियली इंडिया नहीं था. इनफैक्ट ये आज के पेपर का क्वेश्चन है दैट इनिशियली इंडिया वॉज नॉट अलाउड टू बिकम अ पार्ट ऑफ द एंटार्क्टिक ट्रीटी. तो जब इंदिरा गांधी जी थी उन्होंने अपने टाइम में वहां पे एक एक्सपेडिशन भेजा था, सबसे छुपा कर ही उन्होंने एक तरीके से वहां पे एक्सपेडिशन भेजा था कि इंडिया भी जाएगा, क्यों नहीं जाएगा भाई इंडिया. तो जब इंडिया ने वहां पे इंदिरा गांधी ने एक्सपेडिशन भेजा, ऐसे ब्रिटिश ने बोला भी था कि इंडिया जो है वो एंटार्क्टिका को इन्वेड कर रहा है, ऐसे करके स्टेटमेंट जो है वहां की मिनिस्ट्री से गई थी. तो अगर आपको याद है उस टाइम पे इट वॉज साइन बिटवीन 12 कंट्रीज, बट इसमें इंडिया जो है वो इंक्लूडेड नहीं था. ध्यान से समझिए, दैट इज वाई क्या हम सिंपली बोल सकते हैं कि स्टेटमेंट 3 तो बिल्कुल ही गलत है भाई. अगला वाला देखो, इंडिया डज नॉट हैव अ राइट टू वोट एट द एंटार्क्टिक ट्रीटी कंसल्टेटिव मीटिंग्स. भाई ये भी गलत है. क्यों? क्योंकि एज यू नो इंडिया ने 1983 में एंटार्क्टिक ट्रीटी को साइन करा था एंड उसी टाइम में हमें कंसल्टेटिव स्टेटस मिला था. इसीलिए जब भी हमें वोट करने का ऑप्शन आएगा इंडिया विल हैव द राइट टू वोट. तो ऑब्वियसली भाई ये भी गलत है. दिस अच्छा एंटार्क्टिक 60 डिग्री साउथ के तो बात ही है ना, तो स्टेटमेंट 2 तो सही होगा ही होगा. 2 तो सही है, ये तो सबको पता है कि भाई किसी को भी पता है कि एंटार्क्टिक कहाँ पे है तो सबको पता है वर्ल्ड के नीचे वाले एरिया में 60 डिग्री साउथ के बाद ही ये वाला एरिया आता है. तो ऑब्वियसली बात है एंटार्क्टिक विल नंबर 2 तो सही होगा. तो तुम इजीली 1 और 3 तो एलिमिनेट कर सकते हो जिसने ए करा है. अब तुम देखो बाकी के स्टेटमेंट्स. अब तुम नंबर 1 अगर देखते हो तो आज के पेपर में ही मेंशन था कि नहीं भाई इंडिया पहले नहीं था, बाद में तो बन गए. तो भाई 1 भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया. द आंसर इज ओनली डी. क्लियर है ये वाला क्वेश्चन गाइस? इसीलिए मैंने आप लोगों को आज बोल भी दिया था कि देखो मैं कहाँ से क्वेश्चन पूछूंगी. आप लोग फिर भी पढ़ के नहीं आए हो और ये बहुत ही गंदी बात है दैट ओनली अगर मैं देखूँ तो मुस्कान शर्मा, सुचेता चक्रवर्ती, सुदीक्षा झा, ये 3 ही स्टूडेंट्स ने सही जवाब दिया है. आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड गाइज. आई इवन टोल्ड यू इन क्लास टूडे कि आपको कौन सा पढ़ना है. अगर उसके बाद भी आप पढ़ के नहीं आते हो ना, दिस इज वेरी बैड, वेरी वेरी बैड. प्लीज गाइज नेक्स्ट टाइम से पढ़ के आना. मेक श्योर दैट यू पीपल आर रीडिंग बिफोर यूर कमिंग नेक्स्ट टाइम. द नेक्स्ट क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू द इंडियन एंटार्क्टिका बिल ऑफ 2022, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. द फर्स्ट वन, इट एक्सटेंड्स द ज्यूरिडिक्शन ऑफ द इंडियन कोर्ट्स टू एंटार्क्टिका. High penal provisions for introducing exotic species and dumping nuclear waste. It prohibits drilling, dredging, excavation or collection of mineral resources. It introduces a permit system to visit the continent. ध्यान से question को देखिए. इनमें से कौन सा statement जो है वो सही है? Which of the statements given above is absolutely correct? भाई याद रखना है कि पहला लेजिस्लेशन है इंडिया ने जो एंटार्क्टिका के लिए बनाया है. ध्यान से देखो, गाइस क्विकली आंसर, टेक योर, जल्दी करो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ. ये अगर थोड़ा सा भी आप लोगों ने पढ़ा है, इवन इफ अ लिटिल बिट ऑफ इट यू पीपल हैव स्टडीड, यू विल नॉट हैव अ प्रॉब्लम. सो क्विकली हैव अ लुक एट इट, क्विकली लुक एट दिस थिंग, तभी आपको समझ में आएगा कि ये क्या है. ओके सब एक ही जवाब देते हैं भाई. नंबर 1, ऑब्वियसली ये इंडियन कोर्ट्स का लेके जा रहा है. वहां पे अगर आपको याद है मैंने आपको एंटार्क्टिक ट्रीटी में ये पढ़ाया है कि अगर कोई भी स्पीशीज लेके जा रहा है तो उनके ऊपर 50 लाख का फाइन लग सकता है. अगर आपने वहां के किसी भी स्पीशीज को लेकर आया, याद करो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट इट कि 50 लाख से ज्यादा का तुम्हारे ऊपर टैग ये लगा सकते हैं अलॉन्ग विद 7 to 10 year इंप्रिजनमेंट प्लान. आई रिमेंबर टेलिंग यू दिस. क्या हो गया, आप लोग क्यों नहीं पढ़े इसको? इट प्रोहिबिट्स ड्रिलिंग, ये भी सही है, ये भी सही है. भाई वहां जाने के लिए अब एक प्रॉपर परमिट सिस्टम लगेगा. सो आंसर इज गोइंग टू बी डी, 1, 2, 3 and 4. आपको वहां जाने के लिए प्रॉपर एक यू नो देयर विल बी अ कमिटी, वो इंडियन कमिटी आपको अलाउ करेगी कि आपको वहां जाना है या नहीं. दैट इज वाई
ऑल दी फोर स्टेटमेंट्स आर करेक्ट गाइज. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सिंपल है. विच अमंग द फॉलोइंग हैव द लार्जेस्ट नंबर ऑफ लोकसभा सीट्स इन इंडिया. अब सीधा यूपी मत लिखना, ऑप्शंस देखो. वेस्ट बंगाल, गुजरात, असम और राजस्थान. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स हैज द लार्जेस्ट नंबर ऑफ लोकसभा सीट्स. अरे ड्रिलिंग ड्रेजिंग बैन है सुचेता, दिस इज वन ऑफ द सेलियंट फीचर्स ऑफ द बिल कि तुम ड्रिलिंग नहीं कर सकते, तुम ड्रेजिंग नहीं कर सकते, तुम एक्सकवेशन नहीं कर सकते, तुम मिनरल रिसोर्सेज नहीं ले सकते. मतलब अगर साइंटिफिक के अलावा तुम कुछ भी करते हो ना तो वो अलाउड नहीं है सुचेता. इट इज अ सेलियंट फीचर ऑफ द बिल. आप आज हिंदू गूगल करना इंडियन एंटार्क्टिक बिल 2022, ठीक है, और उसके सेलियंट फीचर्स पढ़ना. एक काम करो, मैं क्लास के बाद इस बिल का डिटेल डाल देती हूँ, ठीक है. इंडिया एंटार्क्टिक पॉलिसी, मैं पूरा एक बिल इसका डाल दूंगी, पूरा अभी आर्टिकल बना के ही मैं डाल देती हूँ आफ्टर द क्लास. गिव मी 1 or 2 hours, 10 से 11 बजे तक मैं वो पूरा डाल ही देती हूँ. अभी ठीक रहेगा ना? चलो. सो द नेक्स्ट क्वेश्चन, विच अमंग द फॉलोइंग स्टेट्स हैज द लार्जेस्ट नंबर ऑफ लोकसभा सीट्स. ध्यान से देखो बच्चा लोग, किस स्टेट में सबसे ज्यादा लोकसभा सीट्स जो है आपको देखने को मिलेंगे. इज इट वेस्ट बंगाल, गुजरात, असम और राजस्थान. पॉपुलेशन वाइज याद करो, सबसे ज्यादा पॉपुलेशन किसका है. विच स्टेट्स इन इंडिया हैव द हाईएस्ट नंबर ऑफ लोकसभा सीट्स. पहले सोचो कि इंडिया में कौन से स्टेट में. देखो हम सबको पता है ना प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन होता है, करेक्ट है ना, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन होता है. तो भाई उन स्टेट का नाम बताओ जिसमें सबसे ज्यादा मेंबर्स है. याद करो कि कौन से स्टेट सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड है. भाई एक नंबर पे तो हम सबको पता है कि उत्तर प्रदेश है, यूपी के पास करीबन 80 सीट्स है. सेकंड मोस्ट पॉपुलर स्टेट ऑफ इंडिया कौन सा है याद करो. आपको पता है महाराष्ट्र है. खैर महाराष्ट्र का भी ये ऑप्शन नहीं आ रहा है. महाराष्ट्र में अप्रोक्सीमेटली 48 सीट्स आपको देखने को मिलते हैं. तीन नंबर में सबसे पॉपुलेटेड पॉपुलर स्टेट कौन सा है याद करो, सोच के देखो. वेरी गुड सुचेता चक्रवर्ती, वेरी वेरी गुड. भाई तीन नंबर में तो मैम वेस्ट बंगाल है एंड वेस्ट बंगाल हैज रफली 40 सीट्स. देख रहे हैं सब लोग, बंगाल का करीबन 40 सीट्स आपको देखने को मिलेगा. राजस्थान है तो बहुत बड़ा लेकिन उसकी पॉपुलेशन कम है, इसीलिए राजस्थान से आपको 25 सीट्स देखने को मिलेगा. नंबर वन. असम आप सबको पता है कि बहुत ही छोटा, मतलब बहुत ही छोटा है, उसका पॉपुलेशन भी कम है, तो इसमें तो आपको 14 सीट्स मिलेंगे. और उसके बाद आता है हमारा गुजरात, गुजरात में 26 सीट्स आपको देखने को मिलेगा. सो वेस्ट बंगाल इज द वन विच हैज अप्रोक्सीमेटली 40 सीट्स. इंडिया का थर्ड मोस्ट पॉपुलर स्टेट है और वेस्ट बंगाल इज द ऑप्शन, ठीक है. द नेक्स्ट क्वेश्चन, विच गवर्नमेंट हैड अनाउंस द फॉर्मेशन ऑफ अ सेकेंड बैकवर्ड क्लास कमीशन इन 1978. मतलब किस गवर्नमेंट की वजह से आपने मंडल कमीशन को एक तरीके से देखा था. आफ्टर विच, ड्यूरिंग विच गवर्नमेंट वॉज द मंडल कमीशन अपॉइंटेड इन 1978. आपको ध्यान होगा कि 1978 में एक पहली नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट ऑफ द सेंटर बनी थी जिसका नाम था द, जो मोरारजी देसाई जी के अंडर बना था. अब इस गवर्नमेंट का नाम बता दो. इज वॉज इट द इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी थी, जनता पार्टी थी, द यूनाइटेड डेवलपमेंट पार्टी, यूनाइटेड डेमोक्रेटिक पार्टी. वेरी गुड प्रज्ञा झा, वेरी गुड सुदीक्षा झा. वेरी गुड मुस्कान. यारे मोरारजी देसाई जी कौन से पार्टी के थे भाई? नहीं सुचेता गलत है. मोरारजी देसाई जी कौन से पार्टी के थे? अच्छा कैन यू नेम द फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन ऑफ इंडिया? इंडिया का फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन का नाम बता सकते हैं कोई? कैन एनीवन टेल मी द नेम ऑफ द फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन ऑफ इंडिया? जल्दी जल्दी उंगलियां चलाओ, मेरे क्लासेस नहीं करते क्या ये सब? टाइम क्वेश्चन में इतना टाइम नहीं लगना चाहिए. वेरी गुड सुदीक्षा, वेरी गुड सुदीक्षा. काका कालेलकर कमीशन, द फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन ऑफ इंडिया फाउंड इन 1955 वाज द काका कालेलकर कमीशन. बहुत अच्छे. चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं. इंडियन पॉलिटिकल पार्टीज आर रिकग्नाइज्ड बाय विच ऑफ द फॉलोइंग. ए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, बी द फाइनेंस कमीशन, सी द स्टेट इलेक्शन कमीशन,
और डी नन ऑफ दी अबव. ध्यान से इस क्वेश्चन को देखिए, टेक वन मिनट ऑफ योर टाइम एंड देन यू आंसर. लुक एट द क्वेश्चन इन पीस एंड टेल मी विच वन यू थिंक इज द करेक्ट ऑप्शन. Am I visible now? अभी दिख रही हूँ? अभी दिख रही हूँ या अभी भी नहीं दिख रही? दिख रही हूँ अभी? अच्छा बढ़िया. तो हाँ, इसका तो सिंपल जवाब है. दिस इज ए, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. ईवीएम और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन वॉज यूज फॉर द फर्स्ट टाइम इन विच स्टेट? बिहार, केरला, गुजरात या यूपी? ध्यान से देखो. हाँ भाई, इसका जवाब बहुत सिंपल है. द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज गोइंग टू बी बी, केरला. बहुत सही, केरला में ही पहली बार ईवीएम्स आई थी. अगला क्वेश्चन देखिए. हु सेटल्ड द डिस्प्यूट रिगार्डिंग द इलेक्शन हु सेटल्स द डिस्प्यूट्स रिगार्डिंग द इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया? इज इट ए सुप्रीम कोर्ट, इज इट बी इलेक्शन कमीशन, इज इट सी पार्लियामेंट और इज इट डी नन ऑफ द अबव? ध्यान से देखो. प्रेसिडेंट के इलेक्शन में जब भी कोई प्रॉब्लम आता है उसको सेटल कौन करता है? सुप्रीम कोर्ट करता है, इलेक्शन कमीशन करता है, पार्लियामेंट करता है, कोई भी नहीं करता. हेलो नीतू, ओताकू वाइब, व्हाट डज इट इवन मीन? अरे एकदम सही भाई. सुप्रीम कोर्ट हैज द पावर टू डिसाइड ऑन एनी डिस्प्यूट अराइजिंग फ्रॉम द इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. उनके अलावा तो किसी का हक ही नहीं है कुछ भी बोलने का. So the answer is option A. The next question. In context of election of India, the term VVPAT refers to which of the following? VVPAT ka full form kya hai? Voter verifiable paper phone account trial, voter vivid press audit trial, voter verifiable paper audit trial, is it voter verifiable paper account trial? Dhyan se dekhiye, options ko dekhiye. इसमें आपको छोटे छोटे डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे, बट इट्स इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अंडरस्टैंड व्हाट द आंसर विल बी. हैव अ लुक एट द ऑप्शंस गाइस, ध्यान से देखिए. टेक टू मिनट्स, ये बहुत ही सिंपल चीज है. यस, सो द आंसर इज द वोट. अरे भाई, कोई तो एक जन तो सही जवाब दे दो, सारे गलत दे रहे हैं. जवाब नीतू राय सही जवाब है. मुस्कान शर्मा गुड, पूर्वी सिंह गुड. भाई वोटर वेरिफिकेबल पेपर ऑडिट ट्रायल, कल हमारा 4 बजे का मेरा सेशन है आप लोगों के साथ. इस सेशन को प्लीज अटेंड करना. दिस इज देयर इन द प्लस कोर्स. मैं ए टू जेड आपको इलेक्शंस रिलेटेड सब कुछ समझा दूंगी. आई विल ऑल्सो टीच यू ऑल अबाउट द रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट. वो होता है ना रोपा एक्ट, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, ये सारी चीजें हम करेंगे. द आंसर इज सी, वोटर वेरीफिएबल पेपर ऑडिट ट्रायल. द नेक्स्ट क्वेश्चन. वन ऑफ द कंडीशंस फॉर द रिकग्निशन ऑफ अ पोलिटिकल पार्टी एज अ स्टेट पार्टी इन इंडिया इज दैट इट सिक्योर्स एटलीस्ट -% ऑफ वैलिड वोट्स.
पोल्ड इन द लास्ट जनरल इलेक्शन इन द स्टेट टू द लेजिस्लेटिव असेंबली. ध्यान से क्वेश्चंस को देखिए, लुक एट द ऑप्शंस, लुक एट द क्वेश्चंस एंड स्टार्ट पोलिंग योर आंसर. कौन सा कंडीशन है जिससे हम पॉलिटिकल पार्टी को रिकग्निशन देंगे, उसको इतना परसेंटेज वोट जो है वो मिलना ही चाहिए तभी जाके लास्ट जनरल इलेक्शन में, तभी जाके वो एक तरीके से स्टेट पार्टी डिक्लेयर होगी. सो 4%, 5%, 3% और 6%. नहीं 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 नहीं, इट्स नॉट बी, इट्स नॉट बी. ट्राई अगेन, ट्राई करो फिर से. मिनिमम परसेंटेज कितना चाहिए कि कोई पार्टी एक स्टेट पार्टी बन जाए? बच्चे दे आस्किंग फॉर अ स्टेट पार्टी, कंफ्यूज मत हो नेशनल और स्टेट पार्टी में भाई. इट हैज टू बी अ मिनिमम ऑफ 6%. द आंसर इज 6%. द नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया में कितने पार्टीज हैं जिनको नेशनल पार्टी का स्टेटस दिया गया है? ये न्यूज में था, बहुत ज्यादा न्यूज में था. How many parties in India have the status of a national party? मैं सारे के नाम भी लिख रही हूँ. Indian National Congress सबको पता है भाई, आप लोगों को Communist Party of India भी पता है, CPI, CPIM. फिर CPIM है हमारा, the Communist Party of India Marxist. BJP का नाम आपने सुना होगा, फिर वो बहुजन समाज पार्टी मायावती जी वाला, All India तृणमूल Congress, the Nationalist Congress Party NCP and the National People's Party. आज के डेट में ये पार्टीज जो है वो इंडिया में एक तरीके से स्टेटस रखती हैं. ये सारे नाम आपको पता होने चाहिए. You should know the name of all these parties with the year of their making. तभी जाके आपको ये चीज़ याद रहेगी. Important है क्योंकि सारे parties national parties हैं. हाँ भाई, so the answer is obviously C8. The next question, when was the first general election in India held? India ka first general election kab hua tha? 53, 54, 51, 52, 49, 50, 49, 48, 49. Dhyan se dekho, India ka first election kab hua tha? When did we have the first election in India? Yaad rakho, tabhi ho sakta hai election jab constitution ban jaye. भाई कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा उसके बाद ही ना होगा जो भी होना है. लॉजिक लगाओ. वेरी गुड मुस्कान शर्मा, प्रज्ञा झा, ऋषु कुमारी, सुदीक्षा झा. वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड. सो एकदम सही है, आंसर जो है वो है बी, 1951 to 1952. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच अमंग द फॉलोइंग कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट्स रिड्यूस द वोटिंग एज From 21 to 18 years, 60th, 61st, 62nd या none of the above. इनमें से कौन से constitutional amendment acts ने voting के age को reduce करा था from 21 to 18 years? गुड. हाँ भाई एकदम सही, मुस्कान शर्मा, राजकुमार सेन, नीतू राय. वेरी गुड. सो यस, द आंसर इज द 61st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1989. दिस इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विच अमंग द फॉलोइंग वॉज द फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया? KVK सुंदरम, सुकुमार सेन, M पतंजलि शास्त्री, SP सेन वर्मा. Guys, please take a minute of your time and make sure you guys are liking the session.
प्लीज़ 1 मिनट टाइम लेना और मेक श्योर करना कि आप लोग एक तरीके से सेशन को लाइव करो. हाँ भाई एकदम सही, दिस इज सुकुमार सेन. द नेक्स्ट क्वेश्चन, द मेंबर्स ऑफ द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इंक्लूड विच ऑफ द फॉलोइंग. ऑप्शंस देखो, द वन चीफ इलेक्शन कमिश्नर, ऑप्शन बी वन चीफ इलेक्शन कमिश्नर एंड 3 इलेक्शन कमिश्नर्स, वन चीफ इलेक्शन कमिश्नर एंड 2 इलेक्शन कमिश्नर्स, वन चीफ इलेक्शन कमिश्नर एंड 1 इलेक्शन कमिश्नर. इनमें से कौन सा सही ऑप्शन होगा, ध्यान से देखो. वेरी गुड हर्षिता, वेरी गुड सुदीक्षा झा, प्रज्ञा झा, सुचेता चक्रवर्ती, मुस्कान शर्मा, बहुत अच्छे बच्चे. बाकी लोग जवाब दीजिए, शर्म मत कीजिए भाई, गलत होगा तो होगा, हाउ डज इट इवन मैटर, बट योर आंसर शुड बी देयर ना. रिशु शर्मा वेरी गुड भाई, एकदम सही है मैम. इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया इज एज ऑफ नाउ अ मल्टी मेंबर बॉडी एंड इस मल्टी मेंबर बॉडी में आज के डेट में 3 मेंबर्स हैं. इनमें से एक हमारा चीफ इलेक्शन कमिश्नर है एंड देर आर 2 अदर इलेक्शन कमिश्नर्स इन इंडिया. दैट इज द आंसर ओवर हियर. सो द आंसर इज सी, 1 चीफ इलेक्शन कमिश्नर एंड 2 इलेक्शन कमिश्नर्स. द नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ अ पोलिटिकल पार्टी इज ट्रीटेड एज अ रिकग्नाइज पोलिटिकल पार्टी इन इन डैश और मोर स्टेट्स इट विल बी नोन एज अ नेशनल पार्टी. कितने स्टेट में किसी भी रिकग्नाइज पोलिटिकल पार्टी को, किसी भी रिकग्नाइज पोलिटिकल पार्टी को कितना टाइम लगता है एक रिकग्नाइज पोलिटिकल पार्टी बनने में. वन टू थ्री, वेरी गुड शिवांगी मिश्रा, बहुत सही शिवांगी मिश्रा हैज गिवन द करेक्ट आंसर. प्रज्ञा झा, सुचेता, मुस्कान, बच्चे गलत हो गया जवाब. भाई अगर आपको एक नेशनल पार्टी बननी है सो आपको मिनिमम 4 स्टेट में तो अपना एक रिकग्निशन, अपना एक दबदबा जो है वो बनाना पड़ेगा. द नेक्स्ट क्वेश्चन, द मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट इज टू बी फॉलोड बाई पोलिटिकल पार्टीज As soon as elections are announced, assertion hai ye. The model code of conduct was enacted by the parliament. Do hai, ek assertion, ek reason. Options dekho, dono sahi hai. Ek ek ka explanation hai. Koi ek sahi hai, koi ek galat hai. Dhyan se dekhiye. See the options, guys. Quickly see the options and then you tell me your answers. वेरी गुड, एकदम सही मैम. ए इज ट्रू बट आर इज फॉल्स. मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट ऑब्वियसली पॉलिटिकल पार्टीज को तभी करना पड़ेगा जब इलेक्शंस अनाउंस होंगे, मगर ये जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट होता है वो पार्लियामेंट नहीं बनाता, इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया, ऑफ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो रिलीज करती है. द नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट केम इन टू फोर्स इन विच ऑफ द फॉलोइंग डेट्स, 2002, 2003, 2004, 2005. ध्यान से देखिए, कौन से टाइम पे पीएमएलए जो है वो एक तरीके से यू नो इट केम इन टू फोर्स. 1 अप्रैल 2002, 1 मार्च 2003, 1 जुलाई 2005 और 23 अप्रैल 2004. दिस इज एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चे, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. हैव अ लुक एट द ऑप्शंस.
हाँ भाई एकदम सही, सुदीक्षा झा वेरी गुड, सुतेचा सुचेता चक्रवर्ती वेरी गुड, मुस्कान शर्मा वेरी गुड। भाई हमने बोला भी था ये बात कि पीएमएलए 2002 में बंद हो गया बट इट वॉज एनफोर्स्ड ऑन द 1st of July 2005। यहाँ पे अगर आप डेट नहीं भी देखते ना, ईयर भी पता होता तो काम बन जाता। The answer is C. The next question. The Dash Act penalizes a public servant for taking gratification to influence the public by illegal means. Indian Penal Code, Prevention of Corruption Act, Prevention of Money Laundering Act या the Benami Transactions Act. एक public servant को इनमें से कौन सी एक्ट जो है वो एक तरीके से रोकती है? इंडियन पीनल कोड, द प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट या बेनामी ट्रांजैक्शंस एक्ट? भाई सिंपल बात है, घूस लेने से कौन रोकेगा? शिवांगी मिश्रा, सुदीक्षा झा, मुस्कान शर्मा, प्रज्ञा झा, सुचेता चक्रवर्ती, अरे बाकी लोग जवाब दीजिए। मतलब पांच छह लड़कियां ही जवाब दे रही है, बाद बाकी लड़के तो ऐसा मतलब छुपे हैं ना जैसे कि एकदम चांद चांद के पीछे बादलों में छुपे हैं लड़के। कहाँ गए सारे लड़के? कोई लड़के आते नहीं मेरे क्लास में क्या? इतनी तो डरावनी हूं नहीं मैं, कुछ तो आना ही चाहिए भाई। वेरा द बॉयज। चलिए, यस द आंसर इज द प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट ऑफ 1988। द नेक्स्ट क्वेश्चन, Every appeal under the PMLA shall be filed within a period of dash days. है ना, कितने देर के अंदर आप एक तरीके से अपील कर सकते हो? PMLA के अंदर आप कितने टाइम में अपील कर सकते हो? 30 days, 45 days, 60 days और 90 days. भाई कितने दिनों के अंदर एक एजुकेटिंग अथॉरिटी से ऑर्डर मिलने के बाद कितने दिन के अंदर आप एक तरीके से अपील कर सकते हो? 60, 30, 45 या 90? बच्चे लोग ध्यान से क्वेश्चन को देखो, गलत जवाब दे रहे हैं सब लोग, गलत जवाब दे रहे हैं। भाई अगर यू हैव बीन बुक्ड अंडर द पीएमएलए, याद रखिएगा आपके पास अपील करने का सिर्फ और सिर्फ 45 डे का टाइम पीरियड है। द ओनली टाइम यू हैव इज 45 डेज। द आंसर इज बी। The next question, dash means any property derived, obtained directly or indirectly by a person as a result of criminal activity relating to a scheduled offence or the value of any property under PMLA. इसको क्या बोलते हैं? Proceeds of crime, illegal property, tainted property, none of the above. कोई भी property अगर criminal activity से बनी है, आप एक शेड्यूल ऑफेंस के अंदर बनी है, कोई भी चीज वैल्यू की बनी है, तो उस प्रॉपर्टी को हम लोग क्या बोलते हैं? प्रोसीड्स ऑफ क्राइम, इलीगल प्रॉपर्टी, डू वी कॉल इट टेंटेड प्रॉपर्टी और डू वी कॉल इट नन ऑफ द अबव? नहीं भाई, अनअकैडमी ऑफिशियल गलत जवाब है। द आंसर हियर इज प्रोसीड्स ऑफ क्राइम। दिस इज गोइंग टू बी अ प्रोसीड ऑफ क्राइम गाइस। किसी ने सही जवाब नहीं दिया, वेरी बैड यार। आप लोग कोई पढ़ के नहीं आते, इतने अच्छे से पढ़ाया है ये टॉपिक आप लोगों को, फिर भी आपने नहीं करा है। आई विल बी मेकिंग पीपीटीज ऑन दिस एंड इट्स वेरी बैड दैट यू आर नॉट डूइंग इट। यू शुड बी डूइंग इट प्रॉपरली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। द ईडी, अभी पता है ना भाई, एक तरीके से सोनिया गांधी के पीछे पड़े हुए हैं, नहा धो के एकदम ईडी पीछे पड़ा हुआ है। देखो ध्यान से ईडी का ऑप्शंस को। द एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट इज अ लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी रिस्पॉन्सिबल फॉर एजुकेटिंग एंड इम्पार्ट ट्रेनिंग ऑन इकोनॉमिक लॉज। इट इज गोइंग टू इन्वेस्टिगेट ऑफेंसेस अंडर पीएमएलए ऑफ 2022। तो इनका ऑप्शन सही क्या है? इज इट बोथ और इज इट नन ऑफ द अबव? ध्यान से देखिए। नहीं, टेंटेड नहीं होगा सुचेता, टेंटेड नहीं होगा।
हाँ भाई एकदम सही भाई, राजकुमार सेन, प्रज्ञा झा, सुदीक्षा झा, द आंसर इज एब्सोल्युटली करेक्ट, द आंसर इज बी। भाई ये एक लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी नहीं है, ये एक ऐसी बॉडी है जो सिर्फ एक काम के लिए बनी है कि इंडिया में जो भी लोग मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं उनको रोकने के लिए बनी है, हाई एंड क्राइम्स को एक तरीके से बनने के लिए बनी है। सो द आंसर इज एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। द नेक्स्ट वन, द पीएमएलए स्टेट्स दैट एन ऑफेंस ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग हैज बीन कमिटेड इफ अ पर्सन इज अ पार्टी टू एनी प्रोसेस कनेक्टेड टू प्रोसीड ऑफ द क्राइम, प्रोजेक्ट सच प्रोसीड्स एज अनटेंटेड प्रॉपर्टी, सी ए एंड बी। ध्यान से क्वेश्चन को देखो, पीएमएलए के अंदर किसी भी इंसान को वो ऑफेंस कराया जाएगा जो उसने कमिट करा है, हाँ भाई इसका तो आंसर सी होगा, कि अगर इस इंडिविजुअल ने बोला है कि भाई कोई प्रोसीड ऑफ क्राइम नहीं होगा, अगर इस इंडिविजुअल ने कोई प्रोसीड ऑफ क्राइम है और दिखा रहा है कि नहीं भाई ये तो एकदम सही है, मेरी कोई प्रॉपर्टी में प्रॉब्लम ही नहीं है, कोई बेनामी वगैरह का कोई इशू ही नहीं है, इन दैट केस यहाँ पे ये एक्टिविटी जो है वो लगने वाली है। द नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है ये आज का, द थ्री अथॉरिटीज विच इंक्वायर इन्वेस्टिगेट एंड प्रोसिक्यूट करप्शन केसेज इन इंडिया आर विच ऑफ द फॉलोइंग, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, सीबीआई, एंटी करप्शन ब्यूरो, ईडी, द फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट, है ना, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, सीवीसी, एंटी करप्शन ब्यूरो, एसीबी एंड डीई, या सीबीआई है, एसीबी है एंड डायरेक्टोरेट ऑफ एनफोर्समेंट है। ये लास्ट क्वेश्चन है अपना, ध्यान से देखिए, इंडिया में एंटी करप्शन कौन से बॉडीज जो है वो डील करते हैं, ये वो क्वेश्चन है जो मैंने आपको नहीं कराया है, थोड़ा बहुत अगर कॉमन सेंस लगाओगे तो यू विल गेट दिस आंसर। वेरी गुड शिवांगी मिश्रा, बहुत अच्छे जवाब है बच्चे, वेरी गुड, आई एम वेरी प्राउड ऑफ यू। मुझे नहीं लगा था, मुझे पता था बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसका जवाब नहीं पता होगा, बट बिंगो शिवांगी मिश्रा, वेरी गुड बच्चे, जवाब जो है वो ए है, द सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, द सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन एंड द स्टेट एंटी करप्शन ब्यूरो। यस यस एब्सोल्युटली प्रज्ञा झा, सीबीआई करप्शन के पीछे भी देखती है, ठीक है। निखिल सोनी, वेरी गुड गाइज, विद दैट वी कम टू एन एंड विद द सेशन ऑफ टुडे। आज हमने बहुत सारे क्वेश्चंस किए, मुझे पता है आप लोग अब थक गए होंगे, बट आई होप यू गाइज इन्जॉय द सेशन। आई हैव ट्राइड टू मेक दिस सेशन एज इन्फॉर्मेटिव एज पॉसिबल, आई हैव ट्राइड टू डू माई बेस्ट वेन वी डू दीज क्लासेस, तो आई होप आप लोगों को ये सेशन जो है वो अच्छा लगा हो। आई जस्ट होप कि इस सेशन में आपने एक तरीके से अगर आप देखो तो यू पीपल हैव एक्चुअली अंडरस्टूड अ लॉट। So with that guys, we come to an end with the session of today. Thank you everyone for being online. I hope you guys enjoyed. हम रोज Monday to Friday ऐसे sessions लेकर आएंगे। कोई बात नहीं सुचेता, कभी अच्छा होता है कभी खराब होता है। शिवांगी मिश्रा, 7 PM every day. We will start at 7 PM every day. On a daily basis, हम 7 PM को इसको पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। Thank you guys. Please.